चैनल। आज मैं जरबाज जा रही हूँ। मैंने लेना है कबूतरों के लिए एक बड़ा सा पिंजरा जिसके अंदर ना 50 कबूतर आ जाएं। तो अभी मैं जा रही हूँ पिंजरा लेने। तो देखते हैं कि वहाँ पर कौन कौन सी चीज़ मिलती है। मैं आपको भी दिखाऊंगी कि वहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें मौजूद हैं। तो मेरी मुकम्मल वीडियो देखें। ये देखिए वीवर, इस जगह से ये मॉडल बाज़ार शुरू होता है जरबाज का। ये देखें, मैंने किसी दिन व्लॉग बनाना है यहाँ का, आप बस वेट करें और मुझे अपना ओपिनियन दे के आप ये व्लॉग देखना चाहते हैं या नहीं। ये देखिए वीवर, ये बड़ा सा जहाज भी लगा हुआ है। इस चौक को जहाज चौक कहते हैं। ये देखिए वीवर्स, रीड न्यूज़पेपर वाली जगह बनी हुई है। यहाँ पर कोई भी बंदा न्यूज़पेपर पढ़ने नहीं आ रहा। अगर ये यहाँ पर फ्री वाईफाई लगाते तो ज़्यादा बेहतर था। बहुत ज़्यादा रश हो जाता है यहाँ पर सच में। ये देखिए वीवर्स, ये वाइट कलर के पिजन है, लक्की पिजन कहते हैं इनको, लक्का कबूतर। काफ़ी प्यारे हैं माशाल्लाह से। ये देखिए, ये बाजी वाले लग रहे हैं। 2 बाजी वाले हैं और एक वही है लक्का कबूतर। मुझे तो लक्का कबूतर ही लग रहा है, ये वाइट वाला जो दाना खा रहा है। यहाँ पर भी काफ़ी सारे कबूतर हैं। ये देखें, ये तो मुझे सारे बाजी वाले लग रहे हैं। कलर भी लगा हुआ है इनको, लगता है किसी के सेल होने वाले आए हैं। अरे यहाँ पर बच्चे भी हैं छोटे छोटे। छोटे बच्चे हैं ना, बड़े कबूतर मरेंदे नहीं हैं। मारते ना मगर इसको घर इसको आए नहीं ना चिल्ला। अच्छा, ये सारे कबूतर। अच्छा, अभी उन्होंने बताया कि ये सारे कबूतर ना एक ही घर से आए हुए हैं, इसलिए ज़्यादा नहीं मारते इन बच्चों को। 800 रुपये का। ओहो, ये तो बड़ा अच्छा है। इससे नाल तो कोई और नहीं होती थोड़े को? अच्छा, इससे नाल तो मतलब कोई और नहीं भी है थोड़े को? अच्छा, असील। हाँ, वाह वाह, मैंने काफ़ी पसंद आए वाला। ये देखिए वीवर, कितने प्यारे से कबूतर है। 2 रंगों वाले कबूतर। ओहो, ब्लैक एंड वाइट कबूतर कितने प्यारे से लग रहे हैं। अगर मुझे बाजी वाले कबूतरों का शौक ना आता तो मैंने ये वाला जोड़ा लेना था। ये देखिए वीवर, ये छोटे छोटे बटेरे कितने प्यारे से हैं। ये देखिए वीवर्स, काफ़ी सारे पिंजरे यहाँ पर मौजूद हैं। इनमें से कोई पिंजरा तो मैं लूँगी। देख रही हूँ अभी कि कौन सा पिंजरा लूँ, कौन सा पिंजरा मेरे काम का है। ये देखिए, काफ़ी सारे हैं यहाँ पर पिंजरे, छोटे बड़े, लकड़ी वाले, लोहे वाले, ब्ला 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 ब्ला, काफ़ी सारे हैं। इन्हें गटुआ की केड़ी चीज़ है? ये कटोरियां नहीं, सोने वाली कटोरियां नहीं होनी। अच्छा, कटोरियाँ। हाँ जी, ये माल होना आया ना थोड़ी देर पहले। चलो ठीक है। यहाँ पर तो इतना ज़्यादा शोर है। ये देखें, ये लव बर्ड।
ये बहुत ज़्यादा महंगे थे, मेरे ख्याल से 2000-2500 रुपये का जोड़ा था। एक और जोड़ा भी था, वो 3500 रुपये में था। ये ऑस्ट्रेलियन तोते सस्ते होते हैं। ये सारे इतना शोर मचा रहे हैं। ये आप इनकी वैरायटी भी देख। ये सफ़ेद खुमड़े हैं और ये वाले काकटेल हैं। ये ग्रीन पैरट डर रहा है बेचारा। मैंने तो इसे कुछ भी नहीं कहा, मैं कैमरा लेकर आगे आई हूँ, ये डरने लगा है। ये काफ़ी बड़ा सा पिंजरा है। मुझे तो लग रहा है ये वाला पिंजरा मेरे काम का है। इसके अंदर तो काफ़ी सारे कबूतर आ जाएंगे।
ए मुर्गी का क्या रेट है? 3500 रुपये इतना महंगा? ये लड़ता भी है कि कोई ना? अच्छा लड़ाई है अल्लाह। ते मुर्गी कितने दी है? 2000 रुपये। 2000 रुपये दिया। 2 मुर्गियाँ ना 2000 रुपये दिए। अच्छा एक 2000। बड़े खरगोश का क्या रेट है? 1000 रुपये है कि 1000 रुपये का जोड़ा? अच्छा जोड़ा। एक मेरा छोटा बच्चा कट रहा ना, मैंने बाहर काट के उसकी वीडियो बनानी है। थले चला गया उन्हें कल सीखी मैं। चलो ठीक है, मैं आधी वीडियो तो बढ़ा ली है। कितने 1500 रुपये का हिक्का 1500 का। क्या चीज़ है? इसका क्या रेट है? यहाँ पर काफ़ी सारे डब्बे भी पड़े हुए हैं कबूतरों की दवाइयों के, बला बला चीज़ें पड़ी हुई हैं। आज की वीडियो। उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी नहीं लगती है तो अपनी पसंद का मेयार ऊंचा करें। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।